सी फर्स्ट टाइम देर आप इनका फाइट देखिए, आप पहली बार लड़ रहे हैं, है ना। जैसे इन्होंने मेरा आवाज सुना, लड़ना बंद। क्या जी महेशमती, क्या क्या तुम क्या कर रही है जी, है अंदर कैसे आ गई तुम बता। माहेशमती देख रहे हैं ना कितनी बदमाश है, काटती है। अरे कब लेके तुम आ गया, देख रहे हैं ना कितना मतलब बदमाश है। देखिए काट भी दिया इसने। अरे बाहुबली, अरे देखो देखो गिराएगा जी तुम मेरे को भी। इधर देखो, इधर तो देखो। अरे मैं कुछ नहीं उसमें भाई, क्या कर रहे हो। देखो इधर देखो, हाँ स्माइल करो। देखिए स्माइल करेगा ये हमारा बाहुबली है ये, और वो है हमारी माहेशमती, ये है बाहुबली। देखिए देखिए हो गया इन दोनों का लड़ाई स्टार्ट। ए बॉय, हे बॉय, क्या मजा आता है जी लड़ने में दोनों भाई बहन को। देखिए देखिए कितना क्यूट, मतलब बैठ गई एकदम बदमाश है। फिर तुम कप लेके जाओ, है ना, कप लेके जाओ बाहुबली। हाँ दी हो गया, फाइटिंग शुरू हो गया जी, हो गया। मार होगा कि मार हो गया। आहा, काट दो तुम, पापा आएंगे तब फिर देखो बता रहे। आने दो बाबा को, तुम काट दो, सब काट दो तुम लोग, है ना। बस यही करो, गुड, वेरी गुड, आई एम प्राउड ऑफ यू। सीरियस हो जाता है बाहुबली जी तुम तो। ओहो हो, ओए वापस आओ, आजा, कहाँ चले जाता है जी। देखिए आगे लोग लड़ाई करते रहेगा ना हर टाइम। बस चलो बाहर चलो, आजा। कब लेके तुम जाएगा जी, देखो मार खाएगा फिर। देखो चलो बाहुबली, ऐसा नहीं करते हैं। चलो